Okay, dear students, yesterday we discussed three question answers. Now we will discuss rest of the three question answers. I hope you are able to understand the things which we discussed yesterday. Now let's start with question number 4. What does the poet feel is the most wonderful thing to realize? पोइट क्या फील करता है कि मोस्ट वंडरफुल थिंग कौन सी है रियलाइज़ करने के लिए, महसूस करने के लिए? एक्सप्लेन विद रेफरेंस टू द लास्ट स्टेंजा में जो पोइट ने मोस्ट वंडरफुल थिंग बताई है फील करने के लिए, रियलाइज़ करने के लिए, वो कौन सी है? हमें लास्ट स्टेंजा के बेस पे जो है इसका आंसर देना है. So the answer is the most wonderful thing is to be alive. Most wonderful thing क्या है? हमारे अंदर feelings होनी चाहिए, हमारा जिंदा दिल होना, हमारा चुस्त होना. Okay. He says when we become receptive to the beauty of the world and nature around us, जब हम जो हमारे आसपास ब्यूटी है वर्ल्ड में और जो नेचर है यानी कि जो नेचर की ब्यूटी है, जब हम उसको अंडरस्टैंड करने लगते हैं, हम उसको जो है समझने लगते हैं, वी क्रिएट ब्यूटीफुल मेमोरीज़. तो हम ब्यूटीफुल मेमोरीज़ जो हैं वो क्रिएट करने लगते हैं, यानी कि हम जो हैं वो सुनहरी यादें जो हैं वो बुनने लगते हैं. टू कैरी विद अस, जो हम हमारे साथ हमेशा रहती हैं, नो मैटर वेयर वी आर. और ये बात जो है कोई मायने नहीं रखती कि हम कहाँ पर हैं. मीन्स अगर आपने नेचर की ब्यूटी को एंजॉय किया है, नेचर जो आपके आसपास है उसके साथ आप जिए हैं, तो आप कहीं भी हो, जब आप उसको याद करते हैं तो वो आपकी जो है ब्यूटीफुल मेमोरीज बन जाती हैं लाइफ की. This makes us realize that we are not just existing from day to day but are alive in the true sense of the world. और जब हम नेचर के साथ टाइम स्पेंड करते हैं, अपनी उन मेमोरीज़ को रिकलेक्ट करते हैं, तब हमें ये रियलाइज़ होता है कि हम जो हैं वो दिन ब दिन जो हैं वो सिर्फ जी नहीं रहे बट आर अलाइव इन द ट्रू सेंस ऑफ द वर्ल्ड. लेकिन संसार में जो हैं वो सच्चे शब्दों में जो हैं हम जीवित हैं. यानी कि जब हम नेचर के साथ टाइम स्पेंड करते हैं, इट मीन्स वी आर लिविंग इन दिस वर्ल्ड इन द ट्रू सेंस. हम जो हैं वो अपने दिनों को ख़राब ना करके, अपनी ज़िंदगी को ख़राब ना करके उसको अच्छे तरीके से जी रहे हैं. Okay, dear students, this was the fourth question. I hope you people have understood it. Now question number 5th. How does the poet view nature and its importance? Discuss. पोइट के लिए जो है वो नेचर और उसकी इम्पोर्टेंस जो है वो पोइट के लिए कैसे और कितनी है, ओके, डिस्कस करना है, हमें बताना है कि पोइट जो है वो नेचर को और उसकी इम्पोर्टेंस को कैसे देखता है. द पोइट सीज नेचर एज एक्सट्रीमली इम्पॉर्टेंट. पोइट जो है वो नेचर को बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट मानता है. पुटिंग अस इन टच विद द शीर ब्यूटी ऑफ द वर्ल्ड. और जो है हमें जो है पोइट जो है वो टच में रखे हुए है अपनी पॉम्स के हेल्प से विद द शीर ब्यूटी, विद द कंप्लीट ब्यूटी ऑफ द वर्ल्ड अराउंड अस. यानी कि जो पूरी तरह से संसार की सुंदरता है, यानी कि जो नेचर है हमारे चारों ओर, उसके साथ जो है पोइट हमें टच में रखता है. एंड मेकिंग अस रियलाइज़, और हमें ये रियलाइज़ करवाता है हाउ वंडरफुल आवर लाइफ इज़, कि हमारी लाइफ जो है वो कितनी वंडरफुल है. व्हेन इट इज़ इन हारमनी विद नेचर, जब हम नेचर के साथ जो हैं वो चलते हैं तो हमारी लाइफ जो है वो वंडरफुल बन जाती है. यानी कि हम जो है लयबद्धता से, शांति के साथ, नेचर को बिना कोई नुकसान पहुंचाए नेचर के साथ अपना टाइम स्पेंड करते हैं, उसकी ब्यूटी को एंजॉय करते हैं, तब जो है हमें पता लगता है कि हमारी लाइफ जो है वो बहुत ही ज़्यादा जो है वो वंडरफुल है. So the answer was the poet sees nature as extremely important, putting us in touch with the sheer beauty of the world around us and making us realize how wonderful our life is when it is in harmony with
nature. Here the poet wants to give us the message that we should live with nature in harmony. यानी कि हमें जो है अपने ज़रूरतों को पूरा करने के लिए, अपनी नीड्स को जो है वो कंप्लीट करने के लिए हमें नेचर को जो है वो नुकसान नहीं पहुंचाना चाहिए. इफ़ वी विल बी हार्मफुल फॉर नेचर देन नेचर विल बी हार्मफुल फॉर अस. इफ़ वी आर लिविंग इन हार्मनी विद नेचर देन नेचर विल कॉर्पोरेट विद अस. ठीक है ना. क्वेश्चन नंबर 6. हाउ कैन वन डिस्कवर द ब्यूटी ऑफ द वर्ल्ड अकॉर्डिंग टू द पोइट. पोइट की अकॉर्डिंग कोई व्यक्ति जो है वो जो वर्ल्ड की ब्यूटी है उसको कैसे डिस्कवर कर सकता है. रेफर टू द फर्स्ट स्टैंजा एंड एक्सप्लेन. फर्स्ट स्टैंजा में जो पोइट ने बताया है नेचर की ब्यूटी, वर्ल्ड की ब्यूटी के बारे में, हमें उसके अकॉर्डिंग जो है इसको एक्सप्लेन करना है. So the answer is, to know the beauty of the world one has to move out of one's nest. हमें जो है फर्स्ट स्टैंजा में पोइट ने एक्सप्लेन किया है कि अगर हमें नेचर की ब्यूटी को जो है वो देखना है तो हमें क्या करना है. हमें जो है जो हमारा नेस्ट, हमारा घर है, हमें उसे बाहर निकल कर जो है वो वुड्स में, नेचर की लैब में जो है वो टाइम स्पेंड करना पड़ेगा. तब हमें जो है वो आउटसाइड वर्ल्ड का पता चलेगा और हम जो है अपने घर से बाहर निकल कर ही जो है वो नेचर की ब्यूटी और वर्ल्ड की ब्यूटी को जो है वो डिस्कवर कर सकते हैं और इन्जॉय कर सकते हैं. ओके. सो वन हैज़ टू मूव आउट ऑफ वंस नेस्ट. तो किसी को क्या करना पड़ेगा, अपने घोंसले से, अपने घर से, अपने एरिया से जो है बाहर निकलना पड़ेगा. वंस कंफर्ट जोन, जो हमारी आरामदायक ज़िंदगी है, हमें उसको छोड़ना पड़ेगा. ऐसे तो है नहीं कि आप घर पर बैठे बैठे जो है वो नेचर की ब्यूटी को एंजॉय करोगे, संसार की ब्यूटी को जो है वो एंजॉय करोगे. ऐसा तो नहीं हो सकता ना. तो हमें जो है नेचर की ब्यूटी को, वर्ल्ड की ब्यूटी को एंजॉय करने के लिए अपने घर से और अपने कंफर्ट जोन से जो है वो बाहर निकलना पड़ेगा. वन हैज़ टू बी लाइक अ बर्ड. हमें जो है एक बर्ड की तरह बनना पड़ेगा. रेडी टू टेक द रिस्क ऑफ फ्लाइंग. बर्ड की तरह बनकर हमें क्या करना है, जो रिस्क लेता है फ्लाइंग का. जैसे बर्ड्स के छोटे छोटे बच्चे होते हैं तो वो, उनको कोई उड़ना नहीं सिखाता. वो जो है शुरू में जो है वो रिस्क लेते हैं. ठीक है. क्योंकि जब उनको घोंसले से बाहर निकाला जाता है तब वो अपने पंखों को फड़फड़ाते हैं और वही पंखों का फड़फड़ाना जो है वो उनका उड़ना बन जाता है. तो हमें जो है वो बर्ड्स की तरह जो है वो रिस्क लेना पड़ेगा फ्लाइंग का. यानी कि जब हम घर से निकलेंगे अपने कंफर्ट जोन से और नेचर की ब्यूटी को अगर हम एंजॉय करना चाहते हैं तो हमें भी कुछ ना कुछ जो है वो रिस्क, कष्ट जो है वो उठाना पड़ेगा. सीइंग द वाइल्ड वर्ल्ड ऑफ ब्यूटी अराउंड अस. और जो वाइड वर्ल्ड है, यानी कि जो लंबा चौड़ा संसार है और जो उसकी सुंदरता है, उसको देखने के लिए हमें रिस्क लेना पड़ेगा. टू सिंग अबाउट इट इन जॉय. और हमें जो है उसको गाना पड़ेगा खुशी में. डिस्पाइट इट्स डेंजर्स एंड वर्क. इसके खतरों के और इसके काम के बावजूद भी जो है वो हमें इसको एंजॉय करना है, लेकिन उसके लिए हमें रिस्क लेना पड़ेगा क्योंकि बहुत सारे खतरे हैं, बहुत सारा काम है. इफ़ वन स्टेज इन वंस नेस्ट. अगर कोई अपने ही घर में, अपने ही घोंसले में रहेगा, वन विल नेवर नो, तो कभी नहीं जान पाएगा दैट द वर्ल्ड इज़ फुल ऑफ लवलीनेस. क्या नहीं जान पाएगा कि वर्ल्ड जो है वो प्यार से, सुंदरता से जो है, खुशी से जो है वो भरा हुआ है. सो दिस वाज द आंसर. टू नो द ब्यूटी ऑफ द वर्ल्ड वन हैज़ टू मूव आउट ऑफ वंस नेस्ट, वंस कंफर्ट जोन. वन हैज़ टू बी लाइक अ बर्ड, रेडी टू टेक द रिस्क ऑफ फ्लाइंग. Seeing the wild world of beauty around us and to sing about it in joy despite its dangers and work. डेंजर्स के बावजूद भी जो है हमें जो है नेचर की ब्यूटी को देखने के लिए जो है गाना पड़ेगा, रिस्क लेना पड़ेगा. इफ़ वन स्टेज इन वंस नेस्ट वन विल नेवर नो द वर्ल्ड इज़ फुल ऑफ लवलीनेस. हेयर वन विल इट इज़. ओके. तो वर्ल्ड इज़ फुल ऑफ लवलीनेस. जब तक हम अपने घर से, अपने कंफर्ट जोन से बाहर नहीं निकलेंगे तब तक हमें नहीं पता लगेगा कि संसार में जो है वो कितनी सुंदरता है, कितनी ब्यूटी है. अगर हम घर में ही रहेंगे तो हमें जो है इन चीज़ों का पता नहीं लगेगा. दिस इज़ द ओनली थिंग दैट द पोएट एडवाइजेज अस टू
open our hearts to come out of our homes, out of our nest, to see the beauty of the nature, to witness the beauty of the nature. And the beauty to see or to enjoy in the beauty of the nature, it is the utmost need of today's life, because we are busy in our work only, and we don't have time to get out, to go out and to enjoy the life in the nature. That's why this poem is given, so that we can understand the need of the hour, that we should go in the woods and we should spend some time there, and we should enjoy our lives also. Okay, dear students.